That's what we are plan is, sir. Okay, we want that the training should be done from the TL itself. Second, now we are like recording all the session, so we'll be storing at our central storage as well. लेकिन पीपल सर, डोंट वांट टू गो ओवर देयर राइट एनीवे ओके ओके सो चित्र सर, आर यू देयर? यस आई एम हियर. कैन यू प्लीज रिपीट योर क्वेरी अगेन? या आई वाज जस्ट आस्किंग दैट सपोज देयर इज सम टास्क लाइक लॉग इन, यूजर मैनेजमेंट, साइन अप, एंड देन वी हैव आईओएस साइड सेम फंक्शनैलिटी, एंड्रॉइड साइड सेम फंक्शनैलिटी, एंड वी आल्सो रिक्वायर सेम एपीआई फॉर द बोथ साइड. सो हाउ वी रिक्वायर टू मैनेज द थिंग्स एज आई एम एडिंग द स्टोरी, सेम टाइम आई नीड टू ऐड आईओएस, एंड्रॉइड एंड एपीआई. Yeah, you need to create three stories. For one, for first one for iOS, the second one is for Android, and the third one is for the backend API. And all of three will have a different components. And all of three, I mean iOS and Android stories will have a different resource name as well, because ऐसा तो नहीं होगा कि एक ही बंदा दो आईओएस और एंड्रॉइड दोनों में काम करेगा. अगर ऐसा हो रहा है तो फिर हमें एक स्टोरी में हम आईओएस एंड्रॉइड दोनों को कंबाइन कर सकते हैं. So, Trusal, the idea is, let's say if like there are different people are working on that, right? So you have to label it separately, and sometimes it happens like those tasks are different for different sprints. So obviously you have to keep it separate only. The third thing is like the bug against each story would be different, right? So that's why like we have to keep it different. And the fourth one is the time log. Whatever time log that we are doing for that particular task, it is different. So Okay. to keep it different only. Okay, sir. Last question. If I am creating one story for the iOS, same functionality we required in the Android as well. Do we require to write it again, or is there any something like that we can make it copy? Like this could be also useful in the Android as well. Yeah, for that Tushar sir, you can also clone the existing story, or you can just copy and paste the description and the title of it. Yeah, can I clone that same with Yeah, you you can. know I, after that I can change that component, like this could be for the Android. Yeah, you can do it. Yeah. Fine, fine. Just show me in the next step, so it would Yeah, help. sure. Yeah, thank you. Okay. So moving forward, the versions. The version indicates the actual version of your software. However, depending on how your project is being delivered, you can also use the releases in this field. I mean, when we are releasing our our sprint, we can define a specific sprint with the versions, and it also helps us to track the issues related to specific versions. If a client is reporting us any issue in an iOS or Android application, then we can find that in which release it was delivered, and what was the actual functionality, or is there any change request is being requested by the client for same or not. So the next one is Epic. Epic is a large body of work. It can be broken down in the number of smaller stories. A collection of many stories is called Epic. So as we just discussed before minutes, suppose we have two functionalities. The first one is a sign-in screen, and the second one is sign-up screen. So both the screens are related to user authentication. So we will just create a new Epic, which is user authentication, and we will create our stories under this component. Sorry, under this Epic. So user authentication Epic will have all the stories which is related to the user the authentication, such as forgot password, reset password,
phone number verification, email verification, etc. Story. The next one is a story. It is a short requirement or a request written from the perspective of the end user. Repeating again, it will be written from the perspective of an end user, which it will be written in non-technical language to provide the context of development team and their effort. Our story will contain a description, a summary, estimations, or epic components, resource, and the logs. Let me just show you one example. Here is a story of a change password functionality. It will it have a summary, a requirement, but it is in non-technical language. So our client can also read it, and if he is not technical, but still he can just, you know, go through the requirement and if any changes, then he can discuss with us. So here you can see we have a description written, what is the functionality covered in this ticket, the design URL, the fields, and some functionality, I mean some modes is for developer, which can be technical, but we can use it. We can also write the test cases in the stories. Here you can see, here is a resource name, the estimations is covered here, the epic is selected, the component is a front-end UI, as this story is for a website, and the version. This story is will be released in the very first version of my web application. So this is the sample story of change password functionality. Anyone have any queries for this? Or I can move ahead? Yeah, please. Okay, so the estimation of should not be more than the time of sprint. Suppose you are creating a sprint of 1 week, then your estimation of one story should not be more than 40 hours. It should be always covered in one story only, in a specific sprint only. So if your story effort is more than 40 hours, then you can divide a story into subtasks, and also you can divide one story in multiple. You can separate the functionality of your specific story. The subtask is a broken down. The story is broken down into subtasks. When you need this, you can have a subtask appear under its parent story on your sprint board. So, what will be the hierarchy? First of all, we will have a parent one project in which we will have a multiple epics, which is a collection of multiple stories, and each story can have a multiple subtask as well. Suppose I have a story of a login screen, then what will be my subtask? It can be a design task, it can also be API integration, the one star subtask would be a UI integration as well. So a task of a feature of one story can be divided into multiple small tasks, which is known as a subtask. Let us create one story, and then you can see. Let me create a new story for a login screen. First of all, I will select the story, and the summary should be like, is an end user should be able to sign in into the application so that I can use
application features. I'm creating this story for the Android application. If I have any design, then I can select the design for the developers so they can review as well. Let us just use the test design. Here's the description. Here is, you can select the labels here. Suppose I'm working on this story, then I will select label. What will be the epic? It will be user authentication and my sprint. That if I want to add this story into current sprint or any specific sprint, then I can do it from here only. These are estimated hours. Let's take 6 hours. And remaining estimation is 0. This is the remaining time. Right now, no one worked on this story, so it will be 0. By clicking on create, it will be created and you will be redirected to this story page. Okay. Now, I'm going to create subtask of this story by clicking on the subtask button. UX design API integration. And we can just create two subtasks only. The first one is for UI UX integration, and the second one is for API integration. In a subtask, you also need to select the labels. I mean, we'll be going to work on this task. Here it will be description of we need to write a description of this subtask. Make sure that we can fill all the information as much as possible for any story, any subtask. It can include the database related things, it can include the third party APIs related things, or any design related stuff, test cases. We can write anything, but hello Gopal. Yeah. Can we saw them any example? Actually, we have written a very descriptive in our Almontage project. I have two IDs, can I share over here so you can open those IDs and you can. Yeah, you can just tell me the IDs. Okay. Well, two nine two and 302 Almontage. Okay. So you will come to know the how much brief we can write inside the story. 292 and 302. Yes. Yes. Correct. So this screen is related to job opportunity invitations in one of the project, in which we describe all the functionalities which will be covered in specific story. From initial, you can explain how we are actually in previous meeting we were discussing about the, we can mention the redirection also.
As mentioned above, we can mention the basic things as for example like the error messages also we have mentioned over here. So each and every member of the development team should be on the same page while during the development. Correct. So in a short, the Jira story or the subtask should be well described. So anyone from a QA team or any development team should get an idea, a brief idea about our functionality. Anyone have any questions related to story or any subtask descriptions and how to create or something like that? Gopal, can you explain us the relation between stories and subtasks for the time calculation? Yeah. So here, let us take the same example. I've created this this story and I have two subtasks. So the overall time estimation of my story is 6 hours, in which 2 hours will be spent in a design, UI UX design, and 4 hours will be spent in API integration. So I've just stated the original estimation in story, but make sure that the time taking is a zero, because we will include the time estimation in specific subtask. So in a UI UX, I will enter 2 hours in remaining time, and 4 hours. Sorry. In API integration. So if you so our total will be 6 hours, and it is all estimation of our story. If you want to check, then we Jira also provides the underview of story, in which you can see all the estimations, I mean how much logs have been done by the developer, the total remaining time, and the current or estimated time as well. So this is all about the estimations. You just need to write original estimation in a story and the remaining estimation in each subtask. So it will calculate the overall estimation and will showcase in a story page. Okay. Any queries for story, or we can move on? So Gopal, I have one query regarding estimation. Like for the story perspective, we are adding the estimation in original estimation estimate field. And for the subtask, we are adding in the remaining time field. Yeah. So like I have, like when you are adding the times time log in the subtask, there is also a field of original estimate in the subtask. Yeah. So like what is the use of this? Both will be the same, like the remaining time and the original estimation in the subtask? No, actually original estimate also refers for the reporting as well, in which you can see like what was the original estimation time and what was the time that team has spent on specific story. So right now we are using the hierarchy of, I mean, we are creating all the subtasks for into the story. That's why we are leaving original estimation blank in all the subtasks. If you are creating a separate task without story, then you need to write estimate original estimate as well. Suppose you can create a subtask without story as well, but we are not creating this type of workflows in Brainware. We always have a story for all the subtasks. Okay. And if you don't have any subtask in your story, then you need to write original estimation and time remaining in story only. You don't need, because you don't have any subtask, that's why.
Okay, got it. Clear? Yes. Suppose you know you are working on any client's feedback task and it is only 2 or 3 hours long, then you don't need to create a different subtask for small task. So you can just create one story and just mention it everything there and just fill original and remaining time estimation in story one. You can work like this. Okay, got it. Okay, so if your story has multiple resources for the multiple developers, or its time estimation is more than our actual sprint time, then you need to create a subtask for story. Is it clear? Yes. Okay. So let's move forward. So here, this is just a structure how the concept of Jira is being used. I mean, first of all, it will be project, and it will be epic. And epic will cover multiple stories, and a story will cover multiple subtasks. Subtask is the smallest part of a hierarchy. Jira workflow. The workflow is a set of status and transitions that a issue moves through during the life cycle and typically represents the process inside your organization. So whenever any task will be will be start or any sprint will be start, then the first status of our task will be to do. And then the developer will start working on it, or doing any feasibility study or any communication, then he needs to move the task to in progress state. Once the development is done and it is ready for testing on a development server or a staging server, then the task will be moved from in progress to development testing. After doing the testing on a development server, developer needs to move the task to ready for QA. So the QA guys will identify like this task is ready for QA, and then after doing the QA, if solving all the issues is found by QA, QA team will close the issue by moving it into done. So this is our general development workflow that we have following in both the type of projects, agile projects or waterfall projects. Anyone have any queries in a workflow? No, Gopal. Just what I understand, if I'm wrong, then please make me correct. First, we are create epic, then we are create story, and then we are create subtask of it, right? Yeah. Once any developer started work on it, then it would be in progress. Once work has been completed and development team started unit testing, then it would be for the development testing, right? And once unit testing is completed and it is ready for the testing for the QA, then it would become under the QA, right? Yeah. And if there is no any issue, so in that case, that would be done, right? Yeah, correct. Okay. So let us take one example. We already created one task of Simon. Let us create new sprint for this task only. So in a board, sorry to interrupt you. How I can create one iOS board, Android board, something like that? Okay. How I can add? Just give me a moment. Here in a drop down of boards, we have a button of create board. Okay. So by clicking on it, you can just create multiple boards. Okay. So in a backlog, here we have a first story, first sprint. We have not started any sprints, and I am going to start new sprint here. So to start the sprint, I will just need to move
the task here and once all the task is prepared for the sprint, I will click on the start sprint button. Here, I need to select the duration of sprint. In most common cases, the sprint time should be 1 week, 2 week, or a 4 week, not more than 4 weeks. And by entering the sprint time, you can select the start date and from date, or by after entering the goal, you just need to click on the start. So your sprint is ready. It is started and you can see all the statuses in active sprint tab. Let me show you the current sprint. I mean, a full-fledged example of sprint. This is the sprint of Fashion Exchange project, in which some tasks are in to-do state, some are in progress. On some tasks, developers is doing unit testing on development server. Some tasks are already ready for QA, and some modules is already finished by development team, and QA is also done. So once your sprint is finished, you need to click on complete sprint here, and it's showing the error because my task is not completed yet. But if your own task is done and completed, it will show you here the confirmation blocks, and after confirmation, it will close the sprint. So this was the process of creating sprint and workflow. Anyone have any questions? Gopal, one query. In the current page, which as of now open there, have the different label like orange color, green color, yeah, right? What is the meaning of that difference color? Yeah, this is indicating anything? Yeah, it is it is a epic. Okay, it's the epic of specific task. I mean, this one. And we are not managing color. It will showing that Jira will select it dynamic. Okay, so because as of now in ready for QA, somewhere in the top user profile, that is the story, right? There is the icon of the bookmark something. Yeah. So it's seems like a story, but in the same way, there is the red color in the last corner done story, then the content management. So there is the red color. So is there indicating like it's a bug or some pending or overhead of the hours? No. It's not indicating anything. No. It is just to for the good visualization. That's it. Okay. Any further questions? I have one question. In the done column, there is hours mentioned over here. I can see why all the hours are in zero. Actually, earlier you explained that each story or task have a particular hour, estimated hours. Then here I can see each all is having a zero hour. Inside there is a origin. Yeah, okay. Okay, actually, you can see all the hours is zero showing here because the remaining time is finished, and developer took more than the estimated time. That's why it's not showing. You can see here extended as well. Okay. Any further questions? Gopal, I have one question. Let's suppose. I am working with two developers. I have created sprint for 1 week with 80 hours. Both have 40 hours of time. Now let's suppose by chance some of my other team members get free, and I need to add him in a project. So is there any way to modify the sprint? Yeah, you can modify the sprint anytime.
But it is necessary to have 40 hours task for each of the resource? No, actually it's not necessary, but it is just, you know, you can assign, 30 hours of task, 35 hours of task as per the, you know, as per the project and the environment. So if you're, you know, if an additional developer is, you know, assigning in your team and he just do the 10 hours of task, then it is also fine. You just need to create new story in a backlog and just need to move your story into this current sprint. That's it. Okay. I think you would query something like at initial level, suppose two resources are allocated, right? Yeah. For the next development, and we have created 80 hours of the sprint. Now, by case, management decide that priority is low for this project and just remove that resource and allocate to another. So now what happened? I need to remove a 40 hours from the created sprint. So do we change the sprint hours 80 to the 40 and remove the task after creating once? Can we change it? The first thing, you cannot change the estimated hours or the hours of sprint. It will be calculated automatically. Suppose you have started the project. Here is the 5 tasks for 8 years. Okay. And the one developer is leaving the team. That's why the phase 2 feedback changes. You cannot finish the phase 2 feedback in the current sprint. So you just need to move the story into backlog. It will confirm. It will ask you the confirmation by clicking on confirm. Your task is removed from the sprint. And okay. Any questions? And at that time, sprint hours will be automatically calculated. Like initially we have created, there is options like 1 week, 2 week, 3 or maximum 4 weeks, right? Yeah. So if we have considered with the 1 week, so it will automatically calculate it later if we remove some sprint from the story from the sprint to the backlog. Your sprint time will be same. Well, sprint will be created for 1 week only. Okay. But you remove the specific task or a story, so that's fine. But your sprint time will be same. Or you can complete the sprint. Sprint before 2 days or 3 days as well. There's no restriction. So, does it make any problem in calculations of graphs or anything where like you have created a sprint and it's taken by default 1 week, and 40 hours we have removed 20 hours task from the sprint to the backlog. Now just 20 hours task in the sprint. And if we completed the sprint one, is it make any effect on the graphs or anything? Yeah, it will affect, but there is no negative effect for them. Okay. Because you don't have any task, then you need to complete the sprint. That's it. Yes. Okay. Okay. Moving towards the Kanban board. Kanban board is an agile project management tool designed to help the visualize the work, limit the work in progress, and maximize the efficiency. So in a brainwell, you all know that we are using Kanban board for bug tracking, in which your team is reporting the bugs and development team is using for issue tracking and all. So QA team will report the bug in the same Kanban board for all the platforms. Earlier, we were using different bug boards, for one for a website, one for mobile applications, one for admin. But now onwards, we will create only one Kanban board for all the components. This would be separate bug for each platform linked with particular stories. Take the respective component and resource name in label. So suppose you QA guy found one issue in iOS and Android, both the applications, then we will create two bugs, one for iOS, one for Android, and link particular stories of iOS and Android separately to keep the track of number of bugs and the modules. So here is the workflow of bug tracking in Kanban.
The first type is a to-do, in which you, at the time of reporting the issue, QA guy will select the to-do, will create the issue, and it will be reported under to-do. Develop at the time of when developer is working on that issue, he will move the issue to in progress. After fixing the issue and the unit testing, the developer will move the particular issue into fix state. And now QA guy will again recheck the reported issue. If it is fixed, then he will move the issue to done or a closed. There is a question: if issue is not fixed yet and QA want to reopen that issue, then earlier we are doing we reopen the issues, but now we change the flow, and now QA will report the same issue again and link the old issues which he already done. Any queries in any queries in Kanban board? Yes, Gopal. It is written here that the closed resolved or the done issue can't be reopened. But actually in Kanban board, if I see the interface, you just need to move that bug from that done column to the to-do or in whatever backlog column is there. Okay. Yeah. So why the new issue is need to be created again and then link the older one with that? Okay, I think Rohit can answer your question. Rohit, can you answer your question? Yes. Actually, before starting a project, any project, we create a workflow. And Brainware have already having a workflow, and in that workflow, we do not have mentioned the reopen issue in that workflow. That's why we search for the alternate option. And we got this option to close that issue, and somehow suppose in case the same issue is closed, and after 2 or 3 days in our testing process the same issue occurred once more, and what will happen? We have to create the same issue, and we have to link with the older one which we have closed. So the workflow has already decided, and it is following in some of the projects right now. That's why we are not going to change that workflow, which is workflow is depending on the organization to organization. Actually, each organization have their own workflow, so employee have to follow the workflow only. And Brainware is having a workflow where there is no structure for reopening the issue. That's why we found the alternate option over here. Okay. मुझे 2 मिनट मिल सकता है इन बिटवीन कानबान को ज्यादा एक्सप्लेन करने के लिए? आई एम ऑडिबल टू ऑल? अरे बिल्कुल. सो कानबान एक जर्मन वर्ड है, एक प्रोसेस का वर्ड है. जैसे कई लोग कहते हैं ना कि आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कैसे करते हो, एजाइल में करते हो, तो क्या सीआई यूज करते हो? सीआई का मतलब है कंटिन्यूअस इंटीग्रेशन. जैसे कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती है ना, तो वहां पर क्या होता है, पाइपलाइन होती है और हर एक का एक प्रॉपर डेजिग्नेशन होता है कि जैसे मैं एक दरवाजा फिट कर रहा हूँ तो मैं सिर्फ दरवाजा ही फिट कर रहा हूँ. अगर रोहित पेंट कर रहा है तो रोहित सिर्फ पेंट ही कर रहा है. अगर गोपाल ग्लास फिट कर रहा है तो ग्लास ही फिट कर रहा है, राइट? तो वो कंटिन्यूस इंटीग्रेशन होता है. सो उसमें क्या होता है कि मेरे पास एक स्टॉक होता है, स्टॉक में भी एक बफर होता है. कानबान का मतलब क्या है कि मेरा टास्क जो मटेरियल है कि मुझे आज के दिन में 100 दरवाजे फिट करने हैं, बट मेरे पास 200 दरवाजे हैं तो ओके है. बट अगर जैसे ही वो एक रिजर्व स्टॉक अपना, जैसे बाइक में होता है ना पेट्रोल का रिजर्व, एक हिट करता है तो वो ऑटोमेटिकली एक सिग्नल सेंड करेगा. सेंड किसको करेगा? वेयरहाउस डिपार्टमेंट को, कि वेयरहाउस डिपार्टमेंट आपके पास ये दरवाजा है अवेलेबल तो मुझे प्रोवाइड करो. वेयरहाउस चेक करेगा, वो उसका भी अलग एक रिजर्व होगा, उसमें से वो प्रोवाइड करेगा. उसका रिजर्व भी डाउन जाएगा तो वेयरहाउस डिपार्टमेंट रिक्वेस्ट सेंड करेगा परचेस डिपार्टमेंट को. तो परचेस डिपार्टमेंट जो भी उसका वेंडर है वहां से दरवाजा परचेस करेगा.
परचेस करेगा तो लॉजिस्टिक्स लाना पड़ेगा, तो अनदर अनदर डिपार्टमेंट को ये सिग्नलिंग सिस्टम है कि भाई मेरा काम यहाँ पे खत्म होने वाला है, मेरे पास जो मटेरियल है यहाँ पे खत्म होने वाला है, ये मेरा रिजर्व है, मैं अभी नेक्स्ट एक वीक तक दरवाजा फिट कर सकता हूँ, देन आठवें दिन पे मेरे पास दरवाजा नहीं है, मैं आइडल हो जाऊंगा, मैंने आपको बता दिया, नाउ आप मेरे को मटेरियल लाके दो. सो दिस इज ऑल अबाउट कानबान प्रोसेस. सो कानबान प्रोसेस आईटी इंडस्ट्री में नहीं, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, केमिकल, मैकेनिकल, एनी इंडस्ट्री कैन अडॉप्ट कानबान सिस्टम. कानबान का मतलब ही वही है, मैं रिजर्व तक पहुंचा, मैंने आपको सिग्नल किया, इट इज वेरी सिंपल. ओके, अनदर एक चीज के जो वर्क फ्लो रोहित ने बताया, यूनुस ने क्वेश्चन किया कि एक इश्यू क्रिएट हुआ, एक क्या हुआ कि प्रोसेस में आया, डेवलपमेंट किया, टेस्टिंग किया, यूनिट टेस्टिंग, क्यूए में दिया, क्यूए से वो रीओपन होना चाहिए अगर उसमें जो इश्यू है तो, बट उसको रीओपन की जगह एक नया इश्यू क्रिएट करते हैं. नहीं नहीं नहीं, एक मिनट, लेट मी इंटरप्ट. वहाँ पे क्या होता है, जब आप रेडी फॉर क्यूए में हो ना, तो वहाँ से क्यूए उसको रीओपन कर सकता है, यानी कि टू डू में मूव कर सकता है, लेकिन एक बार बग डन में चला गया तो वहाँ से हमारे वर्क फ्लो के हिसाब से हम उसको रीओपन नहीं कर सकते हैं. डन में जाने के बाद, डन में जाने के बाद क्या हो गया कि प्रॉब्लम के मैंने एक कार मैन्युफैक्चरिंग एक स्टार्ट किया, दरवाजा फिट किया, राइट, दरवाजा फिट होके कार पूरी मैन्युफैक्चर हो गई, टेस्ट हो गई, ट्रैक पे टेस्ट हो गए, उसका माइलेज टेस्ट हो गया, शोरूम में चले गए, कस्टमर को भी बेच दिया, उसके बाद भी दरवाजे में फॉल्ट आया, तो अगेन कार को बुला के वापस पाइपलाइन में चढ़ा के दरवाजा फिट करने के लिए मेरे लिए तो एक नया सिस्टम ही है जो जीरो से स्टार्ट होगा. मैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 गया, अभी प्रॉब्लम है तो मुझे जीरो से स्टार्ट करना है. तो जो इश्यू डन में डाला, अगर उसको वहां से रीओपन नहीं कर पाते, इसका रीजन ये है कानबान टेक्नोलॉजी का, तो उसको नया एक प्रोसेस कंसीडर कर पाओगे, इसीलिए वो एक अनदर इश्यू क्रिएट किया जाता है और उसमें अटैच किया जाता है उसको, उसके पीछे लॉजिक ये है. वरना क्या हो जाएगा, अगर चार इश्यू डन में गए बराबर और उसको चार इश्यू अगर रीओपन हुए तो एंड ऑफ डे मेरे लिए क्या होगा, मैंने कितने टिकट क्लोज किए, तो जो चार मैंने कल किए थे वो आज रीओपन हुए, वही आज चार किए, तो क्वांटिटी तो सिर्फ चार ही है, बट मैंने काम कितने टिकट पर किया, चार जो कल किए थे वो डन में से एक नए और चार क्रिएट हुए और वो आज मेरे पास आए और वो मैंने कंप्लीट किए, तो क्वांटिटी कितना हुआ, आठ हुआ, इसलिए उसको न्यू अटैच किया जाता है. और उससे आपको ये पता चलेगा कि आपने एक ही टास्क पे कितना टाइम स्पेंड किया है. Correct. Overall, अगर suppose एक ही बग तीन बार reopen हुआ है और हर time आपने 4-4 hours लिए हैं और वो close हो रहा है, तो overall आपको पता चलेगा कि वो 12 hours total आपने spend किए उसपे. Right, but जहाँ पे Jenkins होता है, automated deployment architecture होता है, जो CI integration जो कहते हैं, continuous integration iOS Android web में, वहाँ पर Kanban ज़्यादा effective रहता है. क्योंकि उसमें बन चार्ट बनता है, प्रोजेक्ट का एग्जीक्यूशन में क्या बेनिफिट हुआ, क्या लॉस हुआ, वो सिर्फ ग्राफ से पता चल सकता है, बन चार्ट से. सो बन चार्ट तभी ड्राफ्ट होगा जब कानबान कोड कंप्लीट होगा तब. ठीक है, थैंक यू आशय. ओके, नाउ इन अ प्रोफ इन अ प्रैक्टिस हम जब भी हम स्टोरी या फिर कोई सबटास्क बनाते हैं, देन वी नीड टू मेक श्योर दैट वी आर एंटरिंग ऑल द प्रॉपर इंफॉर्मेशन फॉर इन द स्टोरी और देन ए सबटास्क. हमने कई बार देखा है कि कोई स्टोरी और सबटास्क के अंदर सिर्फ टाइटल है, उसका अलावा कुछ है ही नहीं. तो अगर इस तरह से कोई भी स्टोरी होगी तो उसका हम कोई भी रिपोर्ट या फिर कोई भी चार्ट के अंदर हमें कुछ नहीं मिल सकता. So make sure that when you are creating any story or any subtask, then some minimum information should be there in the part. At the end of each day, team member will do work log of time he or she spent in particular story, subtask or a bug in a Jira. कोई भी developer हमारी sprint में काम कर रहा है अभी, उसने आज एक घंटा काम किया, दो घंटा काम किया, पांच घंटा काम किया और आठ घंटा काम किया.
आठ घंटे काम करने के बाद अगर उसका काम अभी फिनिश नहीं हुआ है, वो टास्क अभी रनिंग है, फिर भी एंड ऑफ द डे वो उस टास्क के अंदर लॉग करेगा. लेट मी शो यू हाउ यू कैन लॉग दिस. सपोज आई वर्कड इन दिस यूआई यूएक्स डिजाइन सब टास्क एंड आई स्पेंट 2 hours or 2.5 hours. Then I will just click on time tracking here. I will just write off description. What I do, in this 2.5 hour, and will save. It will also showcase in this specific subtask history as well. You can see it will show all the histories, and it will also reflect in your sprint planning and sprint reports and charts and all. So make sure that all the team members is doing a Jira log on any specific bug, story, subtask, whatever on which he worked on the day. हम लोग एक दो प्रोजेक्ट में हम लोग कर ही रहे हैं. संदीप की टीम है, वो ऑलरेडी डे बाय डे जीरा लोग कर रही है. अगर कहीं पे मिस हो रहा है तो फिर हम एंड ऑफ द डे हम उसको रिव्यू करते हैं कि आज हमारी कितने टीम मेंबर्स ने काम किया है, कौन से टास्क पर किया है, उसने लोग किया है या नहीं किया. अगर नहीं किया है तो हम एंड ऑफ द डे उसको पिंग करके सिर्फ नोट कर देते हैं कि लोग करना भूल गए हो, अब एक बार लोग कर देना. Am I right, Sandeep? Yes, right. इसके अंदर ये फर्स्ट और सेकंड दो पॉइंट है हमारे. उसके अंदर किसी को कुछ भी क्वेरीज सीधा लॉग करना है, और स्टोरी और द सब टास्क शुड बी डिस्क्रिप्टिव. उसके अंदर किसी को कुछ क्वेरीज ओके. द थर्ड वन इज ड्यूरिंग द स्प्रिंट क्लोज Team lead will submit the report for covered story points, resource, bugs, and reopen it extra. जब हमारी sprint खत्म होगी तब हम जो भी define करेंगे कि इतने इतने report हमें चाहिए उतने reports हम उसको submit करेंगे. Let me show you some of reports. Jira providers various reports. I will just create first my board here. Sorry. Okay. Here is a burn down chart. This is the burn down chart for my 10th sprint. ये क्या दिखाता है यहाँ पर कि यहाँ पर आपका ये red line है, ये दिखाती है कि आपकी remaining effort है वो कितना बाकी है, और green line है वो ये indicate करती है कि हम अपनी team ने कितना time spend किया sprint के अंदर. जब आपका जैसे ही आपका time जा रहा है sprint के अंदर तब ये दो लाइन वो नजदीक आती जाएगी, और जब आपकी स्प्रिंट खत्म होगी तब ये सेम होनी चाहिए, ताकि हमारा क्या हुआ कि हमने जितना टाइम हमने एस्टीमेट किया था, जितना टास्क एस्टीमेट किया था वो टास्क और जितना हो गया वो एंड ऑफ द स्प्रिंट दोनों जीरो हो जाने चाहिए. ठीक है, ये बर्न डाउन के अंदर हमें ये भी मिलेगा कि कौन से डेट पे कौन से उसका जो टाइम स्पेंड है डेवलपर्स का, जो रिमेनिंग टाइम है एस्टिमेटेड टाइम, उसका भी पूरा रिपोर्ट ये देता है फॉर दैट स्पेसिफिक स्प्रिंट ओनली, जो हमने सिलेक्ट किया है यहाँ से उसका. उसके बाद द बेस्ट वन इज अ स्प्रिंट रिपोर्ट. लेट मी शो यू.
Printable will it will give you overall report of your all the stories. I mean, हमने ये sprint के अंदर कितने हमने stories है वो finish की है और कितनी finish नहीं हुई. कई बार ऐसा होता है कि कोई feedback आ गया, कोई दूसरा कोई इमरजेंसी आ गया, developer leave पे चला गया, तो फिर क्या होगा कि उसका task sprint में खत्म नहीं होगा, तो फिर हमें उसके task को next sprint के अंदर हमें schedule कर देना पड़ता है. तो ऐसे टास्क के वो यहाँ पे हमें नीचे मिल जाते हैं. ये यहाँ पे कंप्लीटेड और नॉट कंप्लीटेड दोनों रहेगा. गोपाल, जैसे आपने बताया कि यहाँ पे फीडबैक आ जाता है, मेरा क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है. सपोज मान लो कि हम अभी स्क्रम बोर्ड यूज कर रहे हैं फॉर आवर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल. तो अभी वहाँ पे क्या होता है कि हम बैकलॉग में अपने टास्क बनाते हैं और एक स्प्रिंट स्टार्ट करते हैं, तो बैकलॉग में डिसाइड करते हैं कि किस टास्क को इस पर्टिकुलर स्प्रिंट में हमको करना है. सपोज 40 आवर्स का टास्क हमने डिसाइड किया है, वी हैव टू कंप्लीट इन दिस स्प्रिंट. अभी मंडे को हमने डेवलपमेंट शुरू किया, फॉर एग्जांपल मंडे को किया है और हमको ट्यूसडे को क्लाइंट की तरफ से हमारे प्रीवियस रिलीज का कुछ फीडबैक आया है और क्लाइंट को चाहिए कि वो इसी फ्राइडे को हम उसको डिलीवर करें. तो अभी हमने तो स्प्रिंट स्टार्ट कर दिया है, तो अब उसको कैसे मैनेज करेंगे? अब उसके लिए अलग अलग स्टोरीज बनाएंगे, टास्क बनाएंगे, कैसे मैनेज करेंगे उसको इसमें? तो फर्स्ट थिंग कि भाई जो भी फीडबैक मिला है हमें क्लाइंट का, उसकी हम स्टोरी बनाए, उसका जो भी हमारा जो कम्युनिकेशन है, उसने जो डॉक्यूमेंट दिया व्हाटएवर, वो उसकी हम स्टोरी बना दी. उसके बाद सपोज वो फीडबैक का हमने एस्टिमेशन लगाया कि हाँ 20 आवर्स का फीडबैक है, ठीक है, तो फिर हम क्या करेंगे कि जो करंट स्प्रिंट है उसमें से जो 20 आवर्स का जो हमारा टास्क है वो हम स्प्रिंट से निकाल देंगे और हमारा जो फीडबैक का टास्क है वो हम स्प्रिंट में इंक्लूड कर देंगे. मतलब तो हम स्प्रिंट से वापस से बैकलॉग में टास्क को वापस मूव कर सकते हैं? हाँ, आप कर सकते हो. ओके, इज इट क्लियर? यस यस. ओके, तो उसके अलावा जीरा कई सारे रिपोर्ट्स देता है. फॉर एग्जांपल वर्जन रिपोर्ट्स है, एपिक रिपोर्ट है, जो स्पेसिफिक एपिक वाइज रिपोर्ट्स होते हैं, उसका जो स्पेसिफिक एपिक है उसके अंदर कितनी स्टोरी है, उसका स्टेटस क्या है, फिनिश हो गया नहीं हुआ, वो देता है. तो इसमें से हम लोग पूरा प्रोजेक्ट है, जितनी स्टोरी थी सबका मिला के टोटल आवर्स और टोटल स्पेंड आवर्स, और उसका बर्न मतलब ग्राफ देख सकते हैं कि कितना कंप्लीट हुआ और ओवरहेड हुआ कोई टास्क के अंदर, तो कितना ओवरहेड हुआ. सॉरी, मैं आपका रिक्वायरमेंट नहीं समझा. मतलब ऐसे कोई चार्ट है कि जहां पर अपने को पूरा प्रोजेक्ट का कंप्लीशन पर हमको वो पता चले कि इतना प्रोजेक्ट था, उतने आवर्स में खत्म होना था, तो वही टाइमलाइन में खत्म हुआ या ओवरहेड हुआ कोई आवर्स का, वो देख सकते हैं ऐसे ग्राफ में. वो आपको ओवरऑल ही देखना है या फिर ओवरऑल स्पेसिफिक कंपोनेंट या फिर उस तरह से देखना है? ओवरऑल प्रोजेक्ट का ओवरऑल देखना है. ठीक है, तो उसके लिए भी हम कर सकते हैं. लेट मी शो यू. यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपकी प्रोग्रेस कितनी है. ये मेरा अभी इन प्रोग्रेस प्रोजेक्ट है, तो इसके अंदर ये ओवरऑल भी यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है, और नीचे हमें स्टोरी वाइज भी दिखा रहा है, बग वाइज भी, कि कोई स्पेसिफिक बग है उसमें कितना टाइम गया, स्टोरी में कितना टाइम गया, एस्टिमेटेड कितना था, स्पेंड कितना किया, वो सब यहाँ पर ये टाइम ट्रैकिंग रिपोर्ट के अंदर दिखेगा. इसमें आपको पूरा सब आपका जो प्रोजेक्ट है ना उसका सब कुछ आ जाएगा. हेलो. ओके, और इसमें सपोज हमने जो टास्क बनाए थे, सपोज डेवलपर को हमने 2 घंटे का टास्क बना के दिया था सब टास्क, राइट, अब वहां पे थोड़ा ओवरहेड हुआ, उसने 3 घंटे डाले, तो टैग करके लॉक तो डाल ही देगा, राइट. अब एंड ऑफ द डे या तो वीकली मेरे को देखना है कि मेरे जितने टास्क थे उसमें आवर्स कितने ज्यादा हुए, कि एक स्प्रिंट के अंदर सामने इतने ओके
हेलो हेलो यस वी कैन हियर यू भाई. ओके हाँ तो संदीप उसके लिए है ना ये वाला है इसके अंदर ही मैं यूज करता हूँ आपको दिखाता हूँ. ये मैंने यहाँ पे डेट डाली और नीचे डेट और मैंने एक जेक्यूए रखा है सिर्फ ये छोटा सा है उसके अंदर आपको ये डेट पर मिल जाता है कि कौन से टास्क पर किसने काम किया और उसका स्टेटस क्या है और उसका टाइम कितना स्पेंड हुआ है. ठीक है उसके अंदर आपको ये भी देखना है कि कितना क्या हुआ उसका ज्यादा हुआ ओवरहेड कितना हुआ है ना. ठीक है आप देख सकते हो ये उसका ओरिजिनल भी आ गया उसका टाइम स्पेंड भी आ गया कितना हुआ है और कितना उसने कितना ओरिजिनल टाइम था और कितना उसने स्पेंड किया है. Any further queries? Sandeep sir, you there? Yeah. Okay. Love it. Over. आपका भाई आवाज नहीं आ रही है. संदीप भाई आवाज नहीं आ रहा तो भाई तो मारो यार. ये आपने मैंने दी. Okay. Hello. संदीप हेडफोन हेडफोन प्रॉपर रख भाई आवाज नहीं आवतो तारो. इंटरनेट ना प्रॉब्लम छे ना ત્યાં સુધી બીજા કોઈને કઈ ક્વેરી છે તો વી કેન ડિસ્કસ ઓન ઇટ. આ રિપોર્ટ માટેનું છે ને અમને ગોપાલ રિપોર્ટ માટેનું છે ને અત્યારે તો અમે જોઈ લઈએ પણ પછી અમને થોડું પેલું આપી દે ઓટોમેટિક ડિસ્કનેક્ટ થઈ ના હે ક્યા બોલ. હેલો અવાજ કપાય સંદીપ ભાઈ આપનો તમારો અવાજ. સંદીપ અમને થોડી ઘર રહે તું ભાઈ. હેલો ગોપાલ બડાય મને ચેટ મે ક્વેરી ભેજ દો. हेलो जी सर बोलिए. हाँ अरे शू कहते थे हाँ आज जितला भी थे हमने समझ के हाँ रिपोर्ट नू ना दे ते वो एक ताजो डे के पड़ी से कोई आ रही थी हमें करी छू तो हमने फ्लो मड़ी जैसे इजीली बेस्ट वे बेतरण वस्तु के जरा कि हमें इजीली जरा चेक करू है ना कोई भी सर मांगे कोई मांगे तो हमें तुरंत आप ही सके. चलो तो हमने स्टोरी हाँ स्टोरी हाउ हाउ वी कैन ऐड स्टोरी हाउ वी कैन ऐड बॉट story subtasks hours labels that we do understand now for the report things okay. How to search specific epic specific component related tasks. Okay so I got a query. Aapko yahan par jitna bhi aapko jo information dikh rahi hai na उसमें मोस्ट ऑफ इंफॉर्मेशन पे आप सर्च कर सकते हो. अगर आपको रो लेवल चाहिए आई मीन एक एक्सेल में और उसमें तो आप यहाँ पर सर्च के अंदर कुछ भी आप कर सकते हो. फॉर एग्जाम्पल ये चाहिए कि मोहसिन खान ने कितने कितने टास्क पर काम किया था तो मैं यहाँ पर लेबल के ऊपर सर्च कर सकता हूँ. In I mean क्या होगा कि सुशोक सर अगर आपको ऐसा कुछ भी रिपोर्ट का अगर फॉर्मेट चाहिए ना आप मुझे ये दिखा सकते हो मुझे इस तरह से चाहिए तो वो एग्जाम्पल भी दे सकता हूँ कि हाँ इस तरह से आपको मिल जाएगा.
इस जस्ट द जेक आप उससे आप कर सकते हो इस तरह का रिलेशन है उसका उसने 27 डेज पर काम किया था Is it answer of your question? Yes. So we need to write the query like this. ये देता है जैसे रिपोर्ट है आपके स्ट्रक्चर पर डिपेंड रहता है कि आपको किस तरह का डेटा चाहिए और वो हमें किस तरह से मिलेगा अगर कोई रिपोर्ट नहीं है तो इसमें प्लगइन्स होते हैं और आप डायरेक्टली राइट भी कर सकते हो मैं प्रीफर करता हूँ कि मैं राइट ही करूँ मैंने तो यहाँ पे देखो ये बुक मार्क भी बना के रखे है कि मैं जो मुझे सिर्फ क्या होगा कि उस पर क्लिक करके मुझे मिल जाएगा कि आज कितने का लोग हुआ कितने का हुआ सब मेरे को यहाँ से मिल जाएगा तो इस तरह से आप कर सकते हो मैं कोई क्वेरी वो संदीप ने पूछ लिया एक्चुअली क्या वो प्रॉब्लम संदीप को हो रही थी तो संदीप ने पूछ लिया कि वो फिल्टर कैसे करेंगे बाकी मेरे साइड से तो कोई इशू नहीं है मैं वो जैसा अभी मैं समझ चुका हूँ कैसे लिंक करना है क्या करना है तो वो फिल्टर का एक इशू था वो संदीप को लेके तो वो हो गया है शॉर्ट आउट अभी तो हाँ एक चीज मुझे यहाँ डिफाइन करनी है जब भी कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है ना तो यहाँ पे आप सबको बता दीजिए कि स्टोरीज पहले हो जाएंगी उसके बाद डेवलपमेंट होता है अभी नॉर्मली क्या हो रहा है कि हम बीच में जीरा इंट्रोड्यूस करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि हम पूरा वो मॉड्यूल का डेवलपमेंट कर देते हैं फिर स्टोरी और फिर टास्क बनता है सिर्फ इसलिए कि वो क्यूए उसको लिंक कर सके बग से लेकिन एक्चुअल पर्पस क्या है उस स्टोरी और टास्क का वो आप बता दीजिए थोड़ा कि उसका इम्पोर्टेंस कितना है वो बता दीजिए थोड़ा ताकि वो टाइम पे क्रिएट हो सके हमारी जो स्टोरी है और हमारे जो टास्क और स्टोरी है जीरा के अंदर वो ऑलवेज क्या होता है कि अगर आपका जो डेवलपमेंट स्टार्ट हो रहा है ना उससे पहले ही हो जानी चाहिए और जब क्यूए के पास जाए तब उसमें प्रॉपर डिस्क्रिप्शन और रिक्वायरमेंट होनी चाहिए तो क्यूए क्या वो कंपेयर कर सकता है कि हाँ ये ऐसा था इसमें रिक्वायरमेंट ऐसी है इसमें ऐसा है ठीक है अगर आपको क्लाइंट के साइड से कोई अप्रूव डिजाइन है तो भी आप स्टोरी के अंदर अपलोड कर दो तो क्या क्यूए गाइस आपको पूछने आएंगे कि मुझे डिजाइन दो मुझे कंपेयर किससे करना है वो उसको पता होगा कि भाई यहाँ स्टोरी में डिजाइन है उसी के उसी से कंपेयर करना है तो मेन हमारी जो चीज है वो एक तो हमारी जो स्टोरी है वो प्रॉपर टाइम पे क्रिएट हो उसमें डिस्क्रिप्शन प्रॉपर हो और उसमें लोग प्रॉपर हो ये तीन चीज हमें रेगुलरली फॉलो करनी है उसके बाद हम रिपोर्ट भी हम अप्रूव हमें जब भी चाहिए हम उसमें से यूज कर सकते क्रिएट कर सकते हैं पर अगर ये फॉलो नहीं हो रहे हैं तो रिपोर्ट नहीं मिल सकते हैं कभी भी और ये तीन चीज होगी तो क्यूए की साइड से भी बहुत इजी रहेगा उन लोगों के साइड से भी उसको आप लोगों को फ्रीक्वेंटली पूछना नहीं पड़ेगा क्वेरीज नहीं पूछनी पड़ेगी और मिसकम्युनिकेशन का भी केस कम होगा और गोपाल वन मोर थिंग वेरी इंपॉर्टेंट थिंग हियर कि यहाँ पे अगर जैसे क्या होता है कि जैसे सब लोग यहाँ पे प्रोजेक्ट लीड करते हैं प्रोजेक्ट लीड कर रहे हैं तो ऑब्वियस है कि उनको जीरा का सारा सेटअप करना पड़ेगा और इनको ही बोर्ड बनाने पड़ेंगे उनको ही कंपोनेंट डिफाइन करना पड़ेगा और वो टीम को बताना पड़ेगा अब यहाँ पे क्या है कि जैसे अभी त्रुशल भाई ने पूछा था कि कैसे बोर्ड बनता है तो उनको पता चल गया बोर्ड बनता है वैसा अब उनको ये भी आप बताए कंपोनेंट भी कंपोनेंट बता दिया आपने कहाँ से बनते हैं अब प्लीज वो बता दीजिए एक कि जैसे मुझे लगता है सबको नहीं पता होगा यहाँ पे कि वो कंपोनेंट को पर्टिकुलर बोर्ड के साथ कैसे लिंक किया जाता है क्योंकि अगर वो नहीं पता चलेगा तो अगर बग बनाएंगे तो वो कंपोनेंट उस बोर्ड में कैसे दिख रहा है या नहीं दिख रहा है वो उनको नहीं पता चल पाएगा इसलिए वो कंपोनेंट को उस पर्टिकुलर बोर्ड से कैसे लिंक करते हैं वो दिखा दीजिए उनको एक बार प्रोजेक्ट पे
और इसमें जो क्या है कि परमिशन रिलेटेड चीजें आती है वो थोड़ा सा ट्रिकी है, पर वो हम क्या है कि एक दो बार हम जो प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं ना तो फिर वो होता है। और भी आपको ऐसा कुछ हो कि बोर्ड क्रिएट करने में, प्रोजेक्ट सेटअप करने में कुछ क्वेरीज आ रही है, कुछ टाइम हम लोग चेक कर लेंगे। कभी कभी ऐसा भी होता है कि आप स्टोरी क्रिएट कर रहे हो वेरी फर्स्ट टाइम, तो आपको क्वेरीज आएगी कि ये क्या हो रहा है, ये ऐसे क्यों हो रहा है, ये नहीं हमने डिस्कस किया था। सेम चीज हमारी संदीप के साथ हुई। संदीप ने जब स्टार्ट किया था ना तब क्वेरीज थी, पर वो क्या करते थे कि वो क्रिएट, कई बार उसने ऐसा भी, उसने मुझे लिंक भेजी थी कि भाई हाँ ये मैंने क्रिएट कर दी है, आप एक बार देख लो, इसमें कुछ क्वेरीज है तो मुझे बता दो। तो फ्रीक्वेंटली क्या होता है वो ऑन द स्पॉट वो सॉल्व हो जाए। तो इसलिए हम लोगों ने फैशन एक्शन में कई दिनों तक हम लोगों ने ऐसा किया था, अगर वो कुछ मिस कर रहे हैं तो मैं उसको पिंग करके बता भी देता था कि ये आप मिस हो गए, आप जब टाइम मिला था आप उसको सॉल्व कर देना ऐसा। ओके हाँ। और भाई वो क्लोन करना बता दो, जैसे कि iOS और Android में 80-90% कॉमन होता है टास्क, तो वो दोनों में कैसे सेट करें? जैसे कि मैंने iOS में भी टास्क दो डाल दिए, लॉगिंग के डाल दिया, रजिस्ट्रेशन का डाल दिया, फॉरगॉट पासवर्ड डाल दिया, OTP का डाल दिया, ठीक है। अब मुझे Android में भी डालना है, सेम टू सेम टास्क है, सिर्फ कंपोनेंट चेंज करना है और लेबल चेंज करना है। ये देखो मैं अपना टास्क आपको दिखाता हूँ, क्रिएट किया था और बोर्ड भी चेंज करना पड़ेगा ना। एक मिनट लोड करने का। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, ये जो का टास्क है ना हमें करना है, तो यहाँ पर हम रोड पे जाएंगे एक्शंस पे, फिर यहाँ पर क्लोन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। एक मिनट पेज रीलोड होगा, लोड हो रहा है तुम्हारा पेज। ठीक है, यहाँ पे हमें क्या क्या चीजें क्लोन करनी है, दिख रही है सुशर सर आपको स्क्रीन या फिर अभी लोड हो रही है? क्लोन लिख के आया था। यहाँ पर ये स्टोरी के अंदर आपको सब टास्क क्लोन करने हैं या नहीं करने हैं? मुझे क्या करने है सर इस तो, हाँ, सब टास्क करने हैं और मुझे दूसरे बोर्ड में ले जाना है, iOS से Android में ले जाना है। सही है, तो आपको सिर्फ कंपोनेंट चेंज करने पड़ेंगे। आपने मैंने ये क्लोन कर दिया कि मुझे कंपोनेंट चेंज करना पड़ेगा, जैसे और आपको iOS में Android में जा रहे हो तो आपको उसके लेबल भी चेंज करने पड़ेंगे क्योंकि रिसोर्स का होगा, बोर्ड चेंज करना पड़ेगा, टाइम एस्टिमेशन में चेंज आ रहा है तो भी करना पड़ेगा, बोर्ड ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा, आप कंपोनेंट चेंज करोगे तो बोर्ड हो जाएगा। इंटरनेट थोड़ा स्लो है। तो इन शॉर्ट आप क्या कर सकते हो, इट्स वेरी इजी, नथिंग एल्स, भी आपको जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है, ये पूरा कॉपी करके नया करके दे देगा, ठीक है। एनी अदर क्वेश्चंस? हेलो। ओके हेलो, या गोपाल यू कैन मूव इट, आई थिंक नो वन हैज एनी क्वेश्चन। ठीक है, हां ओके। तो जब भी आप इन फ्यूचर भी आपको कहीं पर भी आपको इशू लगे या फिर क्वेरी हो कुछ भी, तो आप एट द टाइम मुझे सेम टाइम मुझे पिंग करके पूछ सकते हो कभी भी, तो हम ऑन स्पॉट ही हम क्वेरीज करके हम कंटिन्यू कर सके, ठीक है, ताकि आपको रिवर्क कम हो। अगर हमने अपने 50 स्टोरीज गलत तरीके से क्रिएट कर दी तो आपको वापस वो रिवर्क करनी पड़ेगी, तो अच्छा ये है कि आप एक बार चेक कर लो कि तो ऊपर है ना, तो आप मुझे कभी भी पिंग कर सकते हो अगर कुछ क्वेरी हो तो, ठीक है। ओके डियर, ओके, तो आई थिंक वी आर डन। अगर आपका कोई फीडबैक हो, कोई सेशन के लिए फीडबैक हो, आप मुझे कर सकते हो कभी भी, ठीक है। थैंक यू गोपाल फॉर योर वैल्यूएबल टाइम। थैंक यू मासी सर और हिरन सर, एनी कमेंट्स फ्रॉम योर साइड?
No, I guess we are good if everybody's question is clarified. Yes, we will, you know, we get the thing from your end. Okay. Sir, do cheeze karni hai abhi. Now, every project, Jira has to follow. Second, aapne jo karne, what are the knowledge that you have gathered today, you need to pass it to your team. Because your team also has to use the Jira. Hello, Mercy sir, one more question. How we can get Jira account? Matlab? मतलब सर जीरा अकाउंट के लिए किसको रिक्वेस्ट करना पड़ेगा किसी भी प्रोजेक्ट के लिए और कब मिल जाएगा यू सेंड अर डिटेल्स टू मी फॉर एनी ऑफ द प्रोजेक्ट यू गेट इन अ वन डे या हां वन मोर क्वेश्चन सर लास्ट गोपाल इज देयर या गोपाल इसमें क्या होता है कि यार हमारे यहां ब्रेनवायर में अकाउंट में होता है कि सर महर्षि सर का हम अकाउंट करते हैं तो कोई भी कमेंट लिखता है तो महर्षि हैज रिटर्न दिस कमेंट उसमें कुछ चेंज कर सकते हैं क्या लेबल जो भी लिखता है उसको पता चले हम कि भाई ये इसने लिखा है तो हम लोग अपने प्रोजेक्ट में किस तरह से कर रहे हैं कि जो भी पर्सन कमेंट या फिर कुछ भी करेगा ठीक है तो वो वहां पे नीचे उसका नाम लिख देगा ये भी उसके साथ ऐसे ही कर रहे हैं डेवलपमेंट टीम भी ऐसे ही कर रहे हैं और इसके अंदर कुछ लेबल ऐसे हो कि जो भी लेबल के रिलेटेड ईमेल आए तो उसको जाए यहाँ पे क्या होता है जिसका ओनर है उसी को ही मेल आता है नहीं पर एज ऑफ नाउ हमने ऐसा नहीं किया है कभी भी क्योंकि अगर कुछ लेबल पे ऊपर नहीं किया क्योंकि रोहित कोई ब्लॉग डालता है तो उसका जो भी लेबल के ऐड हुए उस स्टोरी के साथ उसको मिल जाए नहीं पर सुशा सर उसमें ये होगा कि चलो मुझे पता है मैंने ये मेरा तीन मॉड्यूल है तीन स्टोरी है ठीक है वो रोहित के पास क्यूए में है ठीक है तो वंस इन अ डे और ट्वाइस इन अ डे मैं सिर्फ वो स्टोरी ओपन करके देखूंगा तो उसमें मुझे नंबर ऑफ इश्यूज जो रिपोर्ट हुए हैं ना वो मुझे वहां दिख ही जाएगा स्टोरी के अंदर ही दिखेगा उसमें क्या है सर कि उसने 12 बजे पोस्ट किया उसने 3 बजे देखा तो अगर उसको मेल है तो सेम टाइम ये क्या बोल रहे गोपाल ये बोल रहे हैं कि वो नोटिफिकेशन और ईमेल फीचर है ना जो अकाउंट में आता है पर्टिकुलर वो चाहते हैं वैसा है लेकिन वैसा पॉसिबल नहीं है एक अकाउंट में मल्टीपल यूजर यूज कर रहे हैं तो नहीं है पॉसिबल अभी के लिए पॉसिबल नहीं है फ्यूचर में अगर मल्टीपल यूजर्स को अलग अलग अकाउंट मिल जाएगा तब पॉसिबल हो पाएगा लेकिन एक अकाउंट जो मल्टीपल लोग यूज कर रहे हैं नहीं होगा नहीं होगा वो हर एक एक्टिविटी का मेल अगर सपोज आप महर्षि का या सोमिल का या गोपाल का किसी का अकाउंट यूज कर रहे हो तो हर एक एक्टिविटी का मेल सिर्फ उनको ही उनके मेल पे जाएगा आपको नहीं आएगा वो अपने मेल का पासवर्ड शेयर कर दें तो अच्छा है फिर महर्षि वन मोर सजेशन फॉर यू यहाँ पे क्या हेलो मल्टीपल प्रोजेक्ट्स में बीए भी इन्वॉल्व होते हैं तो मेरा ये मानना है कि अगर बीए भी इसको यूज करे तो उनके लिए भी अच्छा है जो रिक्वायरमेंट वो एक्सेल में लिखते हैं या वर्ड्स में लिखते हैं वो उसके लिए यहाँ पे एक जीरा की स्टोरी बना के वो यहीं पे डिप्लॉय कर सकते हैं और उसकी आईडी जो उस प्रोजेक्ट लीड है उसको बता दे तो वो वहाँ से उसके लिए सब टास्क क्रिएट कर सकता है आगे उसको लिखे जा सकता है टू केसेस फर्स्ट इज व्हेन वी टॉक अबाउट के जो नया प्रोजेक्ट है उसके लिए सो उसके लिए बी ए डज लाइक फ्रॉम अ बी ए टीम पर्सपेक्टिव हर रोज हमारे वो एक्सेल शीट 5-6 एक्सेल शीट वैसे जाते हैं सो उसके लिए वो जीरा यूज नहीं कर सकते अदरवाइज इट इज टू मच टाइम टेकिंग प्रोसेस सेकेंड इज के जो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट है जो कन्वर्ट हो रहे हैं लाइक फॉर विच वी आर हैविंग द सी आर एंड अदर थिंग्स शायद जीरा यूज कर सकते हैं एक्चुअली सर देखिए क्या होता है कि ये जो प्रोसेस है ना इसमें बीए का बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल होता है ये जो एजाइल का जो प्रोसेस है और इसमें ये जो स्टोरी बनाने का जो काम इसमें ना बहुत इम्पोर्टेंट रोल इसका बीए का ही प्ले होता है क्योंकि वो डेली बेसिस पे वो क्लाइंट से डील करते हैं तो उनको क्या होता है कि मैं बेसिकली किसी एक दो प्रोजेक्ट के लिए बोल रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें तो एनकोर में हमारे साथ तो फुरकान था अभी एक दो प्रोजेक्ट और हैं जिसमें बीए इन्वॉल्व रहते हैं तो जैसे मैं वही बोल रहा था अगर रिक्वायरमेंट अगर फ्रीज होता है क्लियर होता है
तो अगर या तो बीच में कुछ एकदम से आ जाता है, कुछ फीडबैक आता है जो बीए के थ्रू टीम को मिलता है, तो वो अगर वहाँ पे वो डिप्लॉय कर दें अगर फुल एंड फाइनल हो गया, तो जो भी लीड होगा प्रोजेक्ट का वो उसको देख के उसके अगेंस्ट में सब टास्क बना सकता है। क्योंकि क्या होता है कि प्रोजेक्ट लीड को भी कई बार टाइम नहीं होता है अगर डेवलपमेंट चालू हो जाता है, तो उस केस में क्या होता है कि वो स्टोरी ना लिखते हुए उस पर स्टोरी के अगेंस्ट में वो सब टास्क क्रिएट कर सकता है मल्टीपल, जिसपे काम जल्दी से प्रोग्रेस में आ जाए और कुछ मिस नहीं होता है सर उसमें। बराबर, अग्री। सो बट इफ यू लुक इनटू द एग्जैक्ट प्रोसेस, तो प्रोसेस में क्या करना होता है कि वी नीड टू क्रिएट अ कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन। डॉक्यूमेंटेशन पे एस्टिमेशंस होता है, वो एस्टिमेशन क्लाइंट कंफर्मेशन देता है, उसके ऊपर कॉन्ट्रैक्ट बनता है। ओके ओके। और कॉन्ट्रैक्ट में हमको अप्रूवल चाहिए क्लाइंट का, आइदर सिग्नेचर और अ मेल अप्रूवल। ओके। सो वो सारा तो हम जीरा से नहीं कर सकते। ओके ओके। वो दे यहां पे। ओके ओके। तो इसके लिए हमको वो थोड़ा एज अ ऑफलाइन वे जाना ही है। बट यस, बीए व्हाट कैन डू इज लाइक आपने जैसे बोला कि ऑल दोस काइंड ऑफ अ प्रोसेस, सॉरी, ऑल दोस प्रोसेस आर बीइंग फॉलोड बाय द टीम, लाइक हमारा डॉक्यूमेंटेशन में वैसे ही होता है, सो दैट दे कैन डू व्हेन गेट अप्रूव्ड दे कैन कॉपी पेस्ट इनटू द जीरा। ओके ओके ओके, ठीक है। और वन मोर थिंग कि ये जो हमने अभी ये जो लोग का हमने अभी जो डिस्कस किया कि हमें लोग कैसे करना है, ठीक है, आपकी स्टोरी में लेबल होना चाहिए, आपकी स्टोरी के अंदर डिस्क्रिप्शन प्रॉपर होना चाहिए, कंपोनेंट होने चाहिए, ठीक है, तो ये चीजें आप अपनी टीम के टीम में भी पास करो, ठीक है, तो वो आपके लिए बहुत ईजी रहेगा, ताकि सबको पता होगा कि मुझे मेरी स्टोरी में क्या देखना है। सपोज आई एम वर्किंग ऑन स्पेसिफिक स्टोरी, देन मुझे क्या देखना होगा कि हाँ मेरा लेबल स्टोरी के अंदर है या नहीं, अगर नहीं है तो मैं अपने टीम लीड को पूछूंगा कि यहाँ पर मेरा लेबल नहीं है। कभी कभी ऐसा होता है आपका टास्क है वो एक डेवलपर का आप दूसरे में मूव करो, कोई भी स्पेसिफिक रीजन, कोई अर्जेंट टास्क आ गया, ठीक है, हो तो अगर वहाँ पर आपका कोई मिस्टेक है, ठीक है, तो वहीं से आपको मिल जाएगा और आपको जो रिपोर्टिंग है वो प्रॉपर मिलेंगे। कि अगर कोई अगर डेवलपर अपनी अपनी स्टोरी वो खुद देखे, चेक करें कि इसके अंदर डिस्क्रिप्शन है वो हमारे डिस्कस हुआ टीम लीड के साथ वो प्रॉपर है, उसके तरह से ही है, सेम ही है, लेबल मेरा है, उसमें एस्टिमेशन प्रॉपर है, कम है ज्यादा है तो मैं उससे डिस्कस करूंगा, ठीक है, उसके बाद मैं अपना काम है ना वो कंटिन्यू करूंगा और एंड ऑफ द डे मैं उसमें लॉग करूंगा और मैंने उसके लॉग के अंदर से कितना काम हुआ कितना बाकी है वो सब कुछ उसमें डाल सकता है। तो वो आपके लिए बहुत ईजी रहेगा एंड ऑफ द डे रिव्यू करना कि कौन सा स्पेसिफिक टास्क कहाँ पर पहुंचा है और कहाँ पर फंसा हुआ है वो। गोपाल, इसमें अगर सपोज मान लो कि कोई टास्क है, वो टास्क अगर 24 आवर्स के लिए एलोकेटेड है किसी डेवलपर को और डेवलपर ने उसको स्टार्ट कर दिया है और ही और शी स्पेंडेड 6 आवर्स ऑन दैट टास्क, और बीच में कुछ अलग फीडबैक या कुछ अलग डेवलपमेंट आ जाता है जिसको अर्जेंट बेसिस पे करना है, तो अगर उसको वो बाकी के आवर्स उस पर वो नहीं दे पाएगा, इतना बड़ा टास्क आया है कि वो बाकी के बचे हुए आवर्स नहीं दे पा रहा है सपोज उस पर, तो अब वो लॉक तो कर देगा लेकिन उस स्प्रिंट में तो वो टास्क रहेगा। अब ऊपर से उसको नया टास्क भी आ गया है उस स्प्रिंट में, तो अब वो स्प्रिंट से हम वो जो टास्क पे उसने काम कर रहा था वो 24 घंटे के लिए, तो वो टास्क वापस से बैकलॉग में मूव कर देंगे हम। अभी वन मोर क्वेश्चन इन योर रिक्वायरमेंट कि अभी इसके अंदर जो 24 आवर्स का टास्क उसने 6 घंटा काम किया है तो आपका बचा 18 आवर्स, तो जो 18 आवर्स का बाकी का काम है वो वही डेवलपर करेगा या दूसरा करेगा? अगर सपोज मान लीजिए कि वही करेगा तो ठीक है, तो वो सेम स्प्रिंट में कर पाएगा? नहीं, सेम स्प्रिंट में अभी नहीं कर सकता, ऐसा करते नहीं होगा ना। हाँ, वो सेम स्प्रिंट में नहीं कर पा रहा है, अभी नया कुछ टास्क आ गया जिसपे उसको ही काम करना है, ठीक है, तो अभी उस केस में क्या करेंगे हम, उस टास्क को बैकलॉग में मूव कर देंगे। हाँ, उस टास्क को हम बैकलॉग में मूव करेंगे और जब नेक्स्ट जो हमारी स्प्रिंट स्टार्ट होगी उसके अंदर वापस उसको कंसीडर कर लेंगे। तो वो टाइम जितना स्पेंड हुआ है वो ऑलरेडी उस पे दिखाता रहेगा? हाँ, वो दिखाता रहेगा कि भाई उसने लास्ट वीक या स्पेसिफिक डेट को इतना टाइम स्पेंड किया था। ये हमारे बर्न डाउन ग्राफ चार्ट है उस पे कुछ इम्पेक्ट नहीं आएगा उसका, क्योंकि हम अगर कंटिन्यूस ऐसे स्प्रिंट को मूव करते रहेंगे तो जो एक्टिव स्प्रिंट में से अगर मूव करेंगे तो हमारे बर्न डाउन ग्राफ पे इम्पेक्ट नहीं आएगा उसका कुछ? हाँ, इम्पेक्ट आएगा, पर वो इम्पेक्ट से आपको पता भी चलेगा कि आपको ऐसे
स्प्रिंट में फ्रीक्वेंटली कितने सारे ऐसे क्या फीडबैक या फिर ऐसे चेंजेस आ रहे हैं वो वहां पर आपको दिखेगा, इसीलिए क्योंकि आपको पता होगा कि हाँ ये डाउन चार्ट डायरेक्ट गया है, ठीक है, तो उसका कुछ रीजन तो होगा, ठीक है, तो वो नीचे आपको इसीलिए आपको ये वो लिस्ट भी दे रहा है कि स्प्रिंट में कितना टास्क खत्म नहीं हुआ, नॉट कम्प्लीटेड। हाँ, एक बस एक यहाँ पॉइंट में और जोड़ना चाहता हूँ, एजाइल प्रोसेस हम लोग इसलिए यूज करते हैं ताकि यहाँ पे जो फ्रीक्वेंटली फीडबैक्स आते हैं क्लाइंट के वो भी इसमें हम ले सकें डेवलपमेंट प्रोसेस में। तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर कोई टास्क अर्जेंसी नहीं है उसकी, क्लाइंट भी अगर उसको जानता है तो आप क्लाइंट को कोई भी सामने से कन्वे करके उसको बोल सकते हैं कि ये हमारा एजाइल प्रोसेस है, ये स्क्रम बोर्ड हम फॉलो कर रहे हैं और इस तरीके से फॉलो कर रहे हैं, अगर बीच में हम इस टास्क को डिप्लॉय करते हैं इसी स्प्रिंट में तो उसमें ये कुछ इम्पैक्ट आएंगे जिसके वजह से हमारा डेवलपमेंट थोड़ा बिगड़ जाएगा, ऐसा करके अगर उसको बोले कि यही चीज़ हम नेक्स्ट स्प्रिंट में लेके आपको डिलीवर करेंगे, अगर वो कन्विंस होता है तो वेल एंड गुड। तो इसीलिए अगर उसको कन्विंस करना ज़्यादा जरूरी है तो उसके तरफ भी ट्रांसपेरेंसी इसको लेके रखना चाहिए मेरे हिसाब से। तो हाँ, क्योंकि क्या होगा कि अगर आपका नेक्स्ट वीक को आपका नेक्स्ट वीक में ये स्प्रिंट है वो खत्म होने वाली है, क्लाइंट ने एक्स्ट्रा 24 आवर्स का काम दे दिया है, फीडबैक दिया है, ठीक है, अब वो आपका फीडबैक उसको प्रायोरिटी पर ही चाहिए, ठीक है, और उसको स्प्रिंट के प्लान स्प्रिंट का जो टास्क है वो भी चाहिए एक साथ, ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कन्वे करके हमें कोई और रिसोर्स एड करना पड़ेगा कि जो फीडबैक के काम कर सके। और आपको ये लग रहा है कि भाई हाँ ये एवरी वीक एवरी स्प्रिंट के अंदर हमारा 5-6 घंटे का फीडबैक आ रहा है, ठीक है, तो आप अलग से 5 या 6 hours आप कोई स्पेसिफिक डेवलपर के लिए आप स्पेंड करके रख सकते हो, क्योंकि आपको पता ही होगा कि 5-6 घंटे का ओवरऑल आता है, अगर आपने लॉन्ग टर्म काम किया क्लाइंट के साथ तो आपको पता चल जाएगा कि भाई ये क्लाइंट का फीडबैक इतना टाइम थोड़ा बहुत ज्यादा है, तो प्लस माइनस करके आपका 5-6 घंटा जा रहा है तो आप उसका पहले से टास्क रखो प्लानिंग। एक पॉइंट और है, सपोज मान लीजिए कि कई बार जैसे स्प्रिंट क्रिएट कर रहा है कोई भी और कोई टास्क अगर क्रिएट सपोज मान लीजिए कि लॉगिन की स्क्रीन है, लॉगिन की स्क्रीन पे हम एपीआई इंटीग्रेट कर रहे हैं और एपीआई कॉलिंग करते हैं, यूआई इंप्लीमेंटेशन करते हैं, अब इसके लिए जो है एज ए लीड मान लीजिए मैंने उसको डेवलपर को 12 घंटे दे दिए दोनों टास्क के लिए, ठीक है, 12 घंटे मैंने दे दिए हैं लेकिन मुझे बाद में रियलाइज हुआ कि नहीं कैपेबिलिटी जो है ये 12 घंटे में नहीं हो पाएगा, ये 16 hours में हो पाएगा, तो वो टाइम जो एलोकेट किया है एक बार स्प्रिंट हो करने चालू करने के बाद मैं उसको चेंज कर सकता हूँ वापस। You can change estimated hours and remaining hours as well. आप अभी भी कर सकते हो, पर वो का जो स्प्रिंट का टाइम होगा ना वो उससे इम्पैक्ट हो जाएगा। हाँ, अगर सपोज मेरी स्प्रिंट का टाइम इन द सेंस तो आपका एस्टिमेटेड आवर्स ना टोटल आई मीन 40 hours का आपने टोटल पहले किया था, आपका कोई कमेंट कुछ? I think we're done. No, Gopal. I guess we are good. Okay. I don't have anything from my end. As I mentioned to the team, it's everything. You guys should be aware everything, and we need to start adopting the Jira for all the process. And we need to pass the details to our team members as well. अबे कोई बीजू कोई मानस अबे कोई यू नो लाइक ट्रेनिंग आपवा नहीं आवे ले कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज आस्क इफ यू हैव मोर डेज एज वेल इफ यू हैव एनी अदर क्वेश्चंस एंड नाउ आपरी पास एक क्यूए टीम पण छे आनंद रोहित दे आर आल्सो इन दिस कॉल सो आपणे काही खोटू करीशु तो ए पण कहेसे अने एक कोई खोटू जीरा मा प्रोसेस करता असे सो दैट वी कैन आल्सो रिफ्लेक्ट इट आउट बट आई गेस वी आर ऑन द सेम पेज इफ यू डोंट हैव एनी क्वेश्चंस वी कैन क्लोज दिस I don't have any questions. Okay, sir. Thank you. And still, अगर आपको कोई questions आ रहे, आप जब follow कर रहे हो तब, तब you can ping me anytime. ठीक है? Thank you. Okay. Done. चलो. Thank you, sir. Thank you so much, Gopal sir. Thank you. Bye bye. Thank you, Gopal. Thank you, everyone. Thank you, Gopal. Bye. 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 Bye.